अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज का वाकया है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का वाकया है एक बादशाह के बेटे को दोबारा जिंदा करने का तो दोस्तों वाकया बड़ा ही दिलचस्प है आप लोग वाकये को आखिर तक जरूर सुने लाइक शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको वाकया कैसा लगा हजरत हसान इन का बयान है कि बनी इसराइल के एक बादशाह का तकाल होने लगा तो उसका बेटा हनुज दूर अफुलगी से आगे न बढ़ने की वजह से एक शख्स को सल्तनत सौंपते हुए वसीयत की के मेरे बेटे के बड़े होने के बाद तमाम सल्तनत उसके हवाले कर देना उसके बाद बादशाह का इंतकाल हो गया और अमूर सल्तनत शख्स मजकूर ने संभाल ली लोग बादशाह के बेटे के बड़े होने के इंतजार में थे वो अपनी वालिद की जगह संभाले मगर कजा इलाही से बादशाह के बेटे का बचपन ही में इंतकाल हो गया लोगों में कोहराम मच हजरत ईसा सलाम बच्चे, बच्चे के जनाजे में बचे तो उसके वालदा से, से कहा कि अगर मैं बाकुम खुदा बंदी तुम्हारे बेटे, बेटे को जिंदा कर दूं तो, तो क्या, क्या तुम मुझ पर ईमान लाकर मेरी इतबा करोगी उसने कहा क्यों नहीं हजरत ईसा सलाम ने अल्लाह से दुआ की तो बच्चा कफन हटाता हुआ उठ बैठा लोगों ने ये देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर बरसना शुरू कर दिया कि तुम जादूगर नस्ल के हो तुमने अपने जादू से ऐसा किया है ये कहकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का तकुब करने लगे अब अलैहिस्सलाम ने बुलंद पसान में जाकर पना ली अभी इबलीस आया और, और कहने लगा कि मैं आपके गम में बराबर का शरीक हूँ आपने इससे कोई माल दौलत का मुतालबा नहीं किया और न बालिस भर जमीन उनसे मांगी फिर भी इन लोगों ने आपके साथ बदतरीन सुलूक किया आप अगर इस बुलंद चट्टान से खुद को गिरा देते ताकि फरिश्ता उछल कर आपको पकड़ आपके रब के पास पहुँचा देता और आप इन बदनहाद लोगों से निजात हासिल कर लेते आप ने फरमाया ए जलालत की सारी मंजिली ए जलालत की सारी मंजिले तय करने वाले कमीने मेरे खुदा ने मुझे यह तालीम दी है कि मैं अपने खुदा से ना मालूम जब तक ये मालूम ना कर लो कि वो मुझसे राजी है या नाराज उसके बाद इबलीस वहाँ से नामराद वापस हो गया इधर बच्चे की वालदा लोगों से मुखातिब होकर कहने लगी कि तुम वही लोग नहीं हो जो बच्चे के इंतकाल पर रोने पीटने लगे थे कपड़े फाड़ने लगे थे अब इस मोहसिन के कत्ल के पे हो गए जिसके हाथों अल्लाह ताला ने उसे दोबारा जिंदा कर दिया बच्चे के वालदा के ये मुलातब कारगरों लोगों ने कहा फिर आप क्या मशवरा देती हैं? उसने कहा उस मोहसिन को ले आओ और उस पर ईमान लाओ चुनाचे लोगों ने हजरत ईसा आलाम को निराम इज्जत और इकराम के साथ बुलाकर लाया गया लाया और हजरत ईसा आलाम से कहा कि एक काम और कर करके दिखाइए अगर आपने ये कर लिया तो हम आप पर ईमान ले आएंगे की बात पर मर मिटेंगे आपने फरमाया वो क्या काम है उन्होंने कहा कि आप हमारे सामने हजरत अजीज़ अलैहिस्सलाम को जिंदा करें। आप अलैहिस्सलाम ने कबर की जगह मालूम की उन लोगों को लेकर उस जगह गए और वजू करके दो रकात नमाज पढ़ी उसके लिए अल्लाह ताला से दुआ की तो हजरत सलाम मिट्टी हटाते हुए बाहर जिंदा शामिल निकल आए आपके सर और दाढ़ी के आधे बाल सफेद हो चुके थे आपने हजरत ईसा सलाम से फरमाया इब मरियम ये आपका काम है कि आप मुझे कब्र से बाहर ले आए आप ने फरमाया ये मैंने आपकी कौम की खातिर किया है इन लोगों ने मुझे कहा था कि हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक मैं इनके लिए आपको जिंदा ना कर दूं आप आपकी कौम की, की हिदायत के आगे यह कोई बड़ी, बड़ी बात, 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 बात नहीं है हजरत अजीज ने लोगों को नसीहत की कि वो ईसा पर ईमान लाए और उनके इर्शाद इरशादात की तामील करें। लोगों ने पूछा आप तो इस हाल में दुनिया से तशरीफ ले गए थे के सर और दाढ़ी के बाल सियाह थे अब आधे सफ़ेद कैसे हो गए अब अल्सलाम ने फरमाया जब मैंने जिंदा होकर उठने की अस्तिनी तो अदा सनी तो मैंने सुनी तो मैंने, सुनी तो मैंने समझा कि ये मैदान महशर की तरफ जाने के लिए शोर इसराफिल की आवाज़ है इतने में एक फरिश्ता ने मुझे आकर बताया बताकर कर नहीं आकर बताकर नहीं मुझे आकर बताया कि नहीं यह तो इब्ने मरियम की पुकार है तो सफेदी यहीं तक आकर रुक गई दोस्तों आप लोगों को यह वाकया कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर